सकते हैं। इफेक्ट आपको लगाने के लिए क्या साउंड की जरूरत है, किसमें आपको इमेज की जरूरत है, आप यह कैसे लगा सकते हैं, इफेक्ट में आपका साउंड को कैसे यूज कर सकते हैं और इमेज को कहाँ से यूज कर सकते हैं, अब ये आपको मिलेगा कहाँ, जो है कॉपीराइट फ्री आपको इफेक्ट जो है इमेज और साउंड कहाँ से मिलेगा, आप कैसे उठाकर अपने वीडियो में ये इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लोग को जो है अभी के टाइम में जो है वीडियो में अगर इफेक्ट नहीं आपका लग रहा है तो आपका वीडियो कोई काम का नहीं है, ठीक है। अगर आप अभी के टाइम में आपका इफेक्ट अगर सही है तब तो वो वीडियो चलता है, ठीक है। तो हमें इफेक्ट पे ज्यादा ध्यान अभी जरूरत देना पड़ता है, क्योंकि अगर हम यूट्यूब पे काम कर रहे हैं, फेसबुक पे काम कर रहे हैं, इंस्टाग्राम पे काम कर रहे हैं, कहीं भी हम काम कर रहे हैं, अगर हम एक वीडियो बना रहे हैं, क्रिएटर हैं, तो हमें अपना साउंड के अंदर इफेक्ट का जरूरत पड़ता है। बने रहिए वीडियो में और कहीं आप स्किप नहीं करिएगा। मैं आप लोग को लेकर चलता हूँ स्क्रीन पे, और स्क्रीन पे आप लोग को यह दिखाकर मैं आपको सिखाता हूँ कि आप जो है इफेक्ट कैसे लगा सकते हैं, और लगाने के लिए आपको कॉपीराइट फ्री इफेक्ट कहाँ पे आप लेंगे, किधर से डाउनलोड करेंगे, वो भी अपना मोबाइल फोन से। आपको कहीं लैपटॉप, कहीं आपको सिस्टम की जरूरत नहीं पड़ेगा, अपना फोन से आप एक अच्छा तरीका से इफेक्ट लगा सकते हैं। आइए बने रहिए वीडियो में, मैं आप लोग को लेकर चलता हूँ स्क्रीन। जैसे आप लोग देख रहे होंगे हम आ गए स्क्रीन पे। स्क्रीन पे आने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाकर VN एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। VN ऐप आप डाउनलोड कर लेंगे, VN के ऊपर ही हम लोग इफेक्ट लगाएंगे और इफेक्ट लगाने सीखेंगे, ठीक है। तो VN आप ऑन करेंगे, ठीक है। VN को आप ऑन करने के बाद इस तरह से कुछ इंटरफेस आप लोग को आएगा। तो इस तरह से आपका इंटरफेस आएगा, तो इसमें आपको प्लस के जो आइकन दिख रहा है ना, प्लस को क्लिक कर लेंगे। और यहाँ जो आपको न्यू प्रोजेक्ट दिख रहा है, न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर चले जाएंगे। न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर जाने के बाद जो है आपका जो भी वीडियो शूट करके रखा होगा, चाहे कॉमेडी रखा होगा या ब्लॉग रखा होगा, ठीक है, या शॉर्ट वीडियो रखा होगा, जो भी आपका वीडियो होता है, चाहे वो शॉर्ट हो, वीडियो हो, जो भी हो, ठीक है, तो आप उसे अपना सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए मान लीजिए कि हमने एक महीना शूट करके रखा था आप लोगों को दिखाने के लिए, तो मैं इसको ले लिया, ठीक है। इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया, तो इसमें ये क्या बोल रहा है, इसकी जगह पर हम क्या अच्छा लगा दें, मान लीजिए, ठीक है। आपको समझाते हुए मेरा ये तैयार भी हो जाएगा, ठीक है। ये अब यही हम अपलोड भी कर देंगे, तो ये देख लीजिए। नमस्कार, मैं तो आपको जो है अपना वीडियो कैसे लगा सकते हैं, इमेज का आपके साउंड का इफेक्ट, इमेज का इफेक्ट आप ले। तो मान लीजिए यहाँ पे कुछ बोल रहा है ना, साउंड का इफेक्ट, इमेज का इफेक्ट, ठीक है। तो ये यहाँ पर जो हमें करना है, ठीक है, आपको जो है यहाँ पे साउंड आप ले लेंगे, यहाँ से साउंड हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हमने यहाँ पे एक पहले इमेज में लगा लेता हूँ, ठीक है। तो पहले इमेज आपको लगाने के लिए क्या करना है, इसके ऊपर प्लस के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए और यहाँ इसके ऊपर आइए, स्टॉक के ऊपर आएंगे तो आपको ये सब देखिए जो बैकग्राउंड की तरह आता है, ठीक है। आप ये म्यूजिक का इफेक्ट लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप जो भी है टाइटल अपना, ठीक है, इसको हमने नहीं लगाना है, इसको हम हटा दे रहे हैं। मान लीजिए कि हमें साउंड का इफेक्ट बोला, तो ये साउंड अपना एक ले लिए इमेज में, ठीक है। ठीक है, साउंड आप ले सकते हैं। तो आप चलिए यहाँ पर आप फोटो पर गए, स्टॉक पर आपका ये सब मिल जाएगा, ठीक है। ये सब हमें लगाना नहीं है, हम साउंड का ले लिए, तो यहाँ पे आ गया, ठीक है। मान लीजिए इस तरह से मेरा साउंड आ गया। तो यहाँ पे लग गया। अब इसको थोड़ा सा स्टोर कर सकते हैं, इस जगह रखना है तो आप हल्का से दोनों साइड से हल्का हल्का आप जो है इसको स्टोर कर दीजिए, ठीक है। तो ये जो है इतना हो गया। अब इसको हम चालू करेंगे, तभी नहीं अच्छा लगेगा। अब इसमें इफेक्ट लगेगा साउंड का, तो थोड़ा सही रहेगा, ठीक है। तभी हमें इफेक्ट ही लगाना है। थोड़ा सा वेट करेंगे, नेट का इशू रहता है, ठीक है।
सोशल मीडिया लोगो वो आपको लेना है तो यहाँ से आप ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से आप कुछ भी लेना चाह रहे हैं तो और ले सकते हैं। फ्रेम में आपको जो लगाना है आप फ्रेम भी ले सकते हैं। मान लीजिए जो इस तरह से हमने ले लिया, ठीक है। आप यहाँ से भी इफेक्ट ले सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ देख लीजिए, ठीक है। इसको अभी हम हटा देते हैं और हम दूसरा लगा लेते हैं। यहाँ से आप सारे कुछ देख लेंगे। यहाँ पर जाने के बाद इस तरह से लगा सकते हैं आप अपना, ठीक है। टेक्स्ट के ऊपर आपको लिखने वाला चाहिए, जैसे बूम बूम आ रहा है ना, तो ये हमने ये लगा लिया, ठीक है। अब यहाँ पे जो है हमने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे हम अपना जो है लिख देता हूँ। क्या लिख दो? मान लीजिए हमने क्या समझा रखा है, ठीक है, कि जो है टेक्स्ट स्पीच कैसे लगाना है, ठीक है। तो मान लीजिए हमने यहाँ पे लिख दिया इफेक्ट, इफेक्ट, kita peningkatkan, kita peningkat, kita peningkat, kita peningkatkan, kita peningkat. अब देख लीजिए यहाँ से जो चलाएंगे यह देखेंगे कि आप जो है अपना वीडियो कैसे लगा सकते हैं। इसका peningkatkan, pakai sound effect, image effect आप कैसे लगा सकते हैं। इसका अभी आप लोग को यहाँ मान लीजिए मेरे साउंड का इफेक्ट बोल रहा है, ठीक है। इसको हम डिलीट कर देते हैं। हम क्या है इसमें, आपको यहाँ क्लिक करना है प्रॉपर, फोटो पे जाना है। फोटो पे जाने के बाद जो है आप अपना साउंड का इफेक्ट ले लेंगे। अब देख लीजिए हो गया ना। अब हम इसको जो है वीडियो को कवर करके और हम ऐसे करके चलाएंगे। जो है अपना वीडियो कैसे लगा सकते हैं। इसका peningkatkan, pakai sound effect, image effect आप कैसे लगा सकते हैं। इसका अभी आप लोग को बताने वाले हैं। तो मान लीजिए स्टार्टिंग में हम क्या बोल रहे हैं, साउंड का। तो चलिए हम कुछ थोड़ा इधर कर लेते हैं इसको, और इसको थोड़ा सा मैं इधर कर लेता हूँ। थोड़ा थोड़ा मैं इसको स्टॉप करके बड़ा कर देता हूँ, सही रहेगा। चलिए अब हम इसको चला देते हैं। कैसे लगा सकते हैं। इसका peningkatkan, pakai sound effect, image effect आप कैसे लगा सकते हैं। इसके बारे में हम अभी आप लोग को बताने वाले हैं। तो अपना अच्छा बना लीजिए। अगर आपको कोई डाल रहे हैं तो आप वीडियो कलर उसमें बहुत जरूरी होता है। हर बात पर हर अब मान लीजिए इसमें जो है मेरा दोनों में साउंड आना चाहिए, जैसे मैं बोलूँ तो, ठीक है। इमेज है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, साउंड आपको डाउनलोड करके रखना है, ठीक है। तो साउंड के लिए आपको क्या करना होगा, आपको फ्री साउंड लेना है, ठीक है। तो सबसे बेहतर है आपको गूगल में जाना है, और गूगल में आपको जाने के बाद जो है आपको पिक्साबे सर्च कर लेना है। पिक्साबे में आप लोग को सब कुछ मिल जाएंगे, ठीक है। इमेज आपको फ्री मिल जाएंगे, साउंड आपको फ्री मिल जाएंगे, आपको यहाँ पे सब कुछ मिल जाएंगे। थोड़ा नेटवर्क फॉलो कर रहा है फ्रेंड। इसमें जो है देख लीजिए, पिक्साबे आप खोलेंगे इस तरह से आपको ना फ्री यूट्यूब स्टूडियो है। यहाँ पे कितना दिख रहा है, टाइम नहीं चक रहा, 4 लाख दिख रहा है ना फ्री यूट्यूब स्टूडियो। मतलब आप ले सकते हैं एचडी बैकग्राउंड इमेज आप यहाँ पे ले सकते हैं, फ्री स्टॉक वीडियो ले सकते हैं, साउंड इफेक्ट ले सकते हैं। हमें क्या लेना है, साउंड इफेक्ट लेना है। तो साउंड इफेक्ट के ऊपर हम क्लिक कर लेंगे, या डायरेक्ट भी यहाँ से भी आप जाकर जो चाहिए कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने साउंड इफेक्ट पे क्लिक किया, अब इसमें सुन सकते हैं। यहाँ से इसे डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है।
डाउनलोड करने के बाद ये क्या है, आपका गैलरी में चला जाएगा। ठीक है, तो आपको गैलरी में चला जाएगा, तो इसको आपको अपना जो गैलरी में है प्रॉपर जो है अपना गैलरी में इसको आप कर लेंगे कि आपको जो है वहां पे खोजने में दिक्कत ना हो। ठीक है, तो हमने चलिए इसको हमने अपना गैलरी में सेव कर ले रहा हूँ। ठीक है, मेरा गैलरी में चला गया। अब आप जो है यहाँ से ले सकते हैं। ठीक है, आपको हमने बता दिया। अब इसमें आपको जैसे इमेज लेना है, मैं चीज आप लोग को और दिखा देता हूँ। ठीक है, आपको इमेज लेना है, इमेज भी आपको यहाँ से लेना है, कुछ वहां टेक्स्ट भी लगाना है। तो इमेज आपको जो लेना है HD बैकग्राउंड इमेज है। ठीक है, या साउंड इफेक्ट वाला है, आपको जो है रॉयल्टी फ्री म्यूजिक डाउनलोड। ठीक है, और यहाँ से आपका फ्री वीडियो हो जाएगा। तो आप जो है ना फिर आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। ठीक है, अब इसमें आपका सभी आ जाएगा, बैकग्राउंड आ जाएगा, बैकग्राउंड इमेज आपको लगाना है। ठीक है, वो भी आ जाएगा, सब आ जाएगा। ठीक है, या कुछ चीज आपको जो यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हैं। ठीक है, ऑल इमेज में इफेक्ट इमेज, अब टेक्स्ट हम कर दीजिए ना, अब यहाँ आप लिख सकते हैं, मान लीजिए। ठीक है, जो भी आपको लगाना है। ठीक है, टेक्स्ट लिख दिए तो लिखा हुआ आ गया। यहाँ हम अपना स्पेलिंग को चेंज कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए आप कुछ बता रहे थे, ये हम सर्विस, तो यहाँ पर सर्विस आप कुछ भी तो अपना चेंज कर सकते हैं, जिस तरह से लगाना है इसको डाउनलोड करके। ठीक है, ये बंग बंग वाला देखिए इसमें भी है। ठीक है, जो अभी वहां पे लगाए थे, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए 920 में। तो इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ से हमें लेना है। ठीक है, उसके बाद हमें क्या करना है, हम यहाँ कहाँ पर थे, यहाँ साउंड पर थे, साउंड पर जाना है। साउंड पर जाने के बाद जो है आपको यहाँ म्यूजिक पे जाना है। म्यूजिक पे जाने के बाद आपको माई फाइल में जाना है। ठीक है, माई फाइल में जाने के बाद आपको क्या करना है, फाइल ऐप में आप चल जाइए, आपका जैसा फोन में जैसा शो करता होगा। ठीक है, मान लीजिए हमने अभी डाउनलोड किया हुआ है। मेरा आ गया माई म्यूजिक में, यहाँ मैंने ले लिया। तो हमें ये इसके लेते हैं फाइट वाला, हमने एक और बना कर रखा हुआ था, इसमें फाइट वाला आपको सही लगेगा, तो इसको हम और स्टेबल करके इधर हम ले आते हैं। ये मेरा देखिए, इसके सामने एक हो गया, इसके सामने एक हो गया। ठीक है, अब इसको हम ऑन करके देख लेते हैं। आप लोग स्वागत है। आज हम लोग यह देखेंगे कि आप जो है अपना वीडियो में इफेक्ट कैसे लगा सकते हैं। इफेक्ट आप इमेज का आपके साउंड कैसे, इमेज का इफेक्ट आप कैसे लगा सकते हैं। वीडियो को अपना इतना भी अच्छा बना लीजिए। अगर आपको कोई इफेक्ट नहीं डाल रहे हैं तो आपको वीडियो चलेगा नहीं। ठीक है, तो ये अपना प्रॉपर साइज पे आपको बैठाना है खुद से, कि आपका जो इमेज है उसी के ऊपर ये जो है मेरा आना चाहिए। ठीक है, ये आपका बहुत बेहतर रहेगा।
आप इसमें जो है ना साइज अपने से बैठाना है आपको। मान लीजिए यहाँ से इमेज स्टार्ट हो जा रहा है, अब इसका स्टार्ट हो रहा है इधर से, ठीक है। तो ये हम एंड करते समय भी हमारा आवाज है तो सही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है। साउंड कंटेंट, इमेज कंटेंट आप कैसे लगा सकते हैं, इसके बारे में हम अभी आप लोग को बताने वाले हैं। देखिए आया ना, इतना भी अच्छा बना लीजिए इसका इमेज का साउंड कंटेंट, इमेज कंटेंट अपना वीडियो में इफेक्ट कैसे लगा सकते हैं, इसका इमेज का साउंड कंटेंट, इमेज कंटेंट आप कैसे लगा सकते हैं, इसके बारे में हम अभी आप लोग को बताने वाले हैं। इतना भी अच्छा बना लीजिए, अगर आपको कोई काम रहे हैं तो आप वीडियो चलेगा नहीं। इफेक्ट बहुत जरूरी होता है हर बात पे, हर जब पे आपको जो है चेंजिंग के बाद आपका इफेक्ट के साथ, साउंड के साथ, इमेज के साथ अगर आपका इफेक्ट वीडियो में है, इसे एक बेहतर बना जाता है जो आपको देखना है। अब यहाँ पे वीडियो बोल रहे हैं, ठीक है। हमें क्या टेक्स्ट के ऊपर जाना है, मान लीजिए हमने क्या कर लिया, यहाँ पे टाइप कर लेंगे वीडियो। इसका कलर आप ले सकते हैं, जो कलर लेना। आपका इफेक्ट वीडियो में है, इसे एक बेहतर माना जाता है जो आपको देखने का क्वालिटी सही रहेगा। अब यहाँ जो हम अपना साउंड ले लेते हैं, साउंड के ऊपर आप क्लिक किए, जहाँ पे आपको जो है चेंजिंग के बाद आपका इफेक्ट के साथ, साउंड के साथ, इमेज के साथ अगर आपका इफेक्ट वीडियो में है, इसे एक बेहतर माना जाता है तो आपको देखने का क्वालिटी सही रहेगा और लोगों को ज्यादा दुआ मांगता है। जो लोग आपका चैनल को वीडियो दिखाएंगे वो आपका चैनल चलेगा, तो आपका वीडियो चलेगा, ठीक है। इससे माने रखते हैं वीडियो टाइम नहीं थे। अपना साइज में आप कर लेंगे, ठीक है। अभी जो है देखिए अपना पेपर साइज में आ गया, अब उसमें जो है आपका एक वीडियो जो है इफेक्ट आ रहा है, ठीक है। और मान लीजिए आपको इतना ठीक है, अब एक टॉपिक और है इसमें जो आप लोग को मैं बता देता हूँ, इसको मैं बंद कर लेता हूँ। अब मान लीजिए कि आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड ऐसे कुछ समझाना है यहाँ पे, ठीक है। तो आपको टेक्स्ट के ऊपर जाना है, अभी आपको कुछ नहीं सेलेक्ट करना है। फर्स्ट सेकंड थर्ड का जो है इसमें आपका ऑप्शन दिया होगा, जैसे सब्सक्राइब हो गया, आप ले सकते हैं, ये ले सकते हैं, ठीक है। फ्लो मी, लव मी, इसमें बहुत कुछ है, आप ये चीज ले सकते हैं। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ये भी आप यहाँ से लेना है, आप इसको उठा सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमें कितना अच्छा लगेगा अगर ये ले लिया, ठीक है। सब्सक्राइब, ये देख लीजिए कितना अच्छा लग रहा है, ठीक है।
इस तरह से आप की फ्रेम भी लगा सकते हैं। इसके ऊपर क्लिक किए और इसको आप यहाँ अपना साइड में कर दीजिए, ठीक है। वीडियो में इसे बेहतर माना जाता है, वो आपको क्वालिटी फॉलो होगा और जोड़ा की बात है ये तो वो वीडियो करें तो वापस नहीं करेगा तो आपका वीडियो बेचेगा ही नहीं। सबसे माना जाता है पीछे तो लगाने के लिए आप अच्छे आप लोगों को बताने वाला। अब यहाँ पे जैसे कि है ना सब्सक्राइब आ रहा है, तो ये पे आप अपने अनुसार इसमें टेक्स्ट लिख सकते हैं। तो आपको अगर मान लीजिए लिखना है, हमको हमने कुछ सब्सक्राइब ऐसा कुछ बोला हुआ नहीं है, ठीक है। हम ज्यादा इफेक्ट चलिए हमको ये अच्छा लग रहा है, ठीक है। आसान है और कहाँ से हम ये साउंड ले सकते हैं, कहाँ पे इमेज ले सकते हैं और अपना बिल्कुल में कनेक्ट करना है। इससे बिल्कुल अगर हमारी अभी बात कहते हैं कि बिल्कुल में टेक्स्ट ऊपर चल जाइए। हमने यह लिया था, हमने इसको ले लिया, अब इसको हम ले लेते हैं। वीडियो में इफेक्ट कैसे लगाए आ गया ना। अब इसमें हम अपना कलर जो है डाल लेंगे जो आपको लगाना। चलिए हमें ये अच्छा लग रहा है, ठीक है, हम इसको लगा लें। पहले आपने हमको ये जो साइड में है यहाँ कर लेते हैं, ठीक है। आप इसको साइड में यहाँ कर लिए, करने के बाद इसमें आपको क्या करना है, मान लीजिए एक मेरा यहाँ था, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब मेरा जो है पूरा वीडियो में आ रहा है ना। अब मान लीजिए आपको फिर से इधर लेना है, तो चलिए हमने टेक्स्ट कर गया इफेक्ट। हम चलिए हम कुछ दूसरा ले लेते हैं इसमें, ठीक है। ये हमने लाइक कर ले लेता हूं, ठीक है। अब ये हमने यहाँ पे लगा दिया और इसको जो है अपना हम बड़ा छोटा कर सकते हैं। अगर पूरा इधर लास्ट तक वीडियो में अगर हमको लेना है तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं। तो चलिए हमने पूरा ले लिया, उसके बाद इतना पे हमें यहाँ वीडियो है, ठीक है। तीसरे में हम यहाँ पे लगा दिए, फिर दूसरा में हम यहाँ लगाना चाहते हैं, तो इसको क्या है इधर हम कर लेते हैं नीचे, फिर हम की फ्रेम लगा दिए।